भी टॉप है वो भी ओरिजिनल को रिप्रेजेंट कर रहा है 100%। एसेसरीज आर ओरिजिनल, आप ये देख सकते हैं GPW रिटन ओवर हेयर, इधर फोर्ड का लोगो आ जाएगा। इसके बाद आप इसका जो शेप है वो दूर से देखें, एक्चुअल फोर्ड GPW आता था वैसे। इसके बाद इसमें जो इनर फाइल है डॉक्यूमेंटेशन लुब्रिकेशन ऑर्डर की वो भी लगाई गई है। इसके बाद जो हेडलाइट के स्टेज हैं वो एक्चुअल में जैसे आते थे वैसे लगाए गए हैं। आप देख सकते हैं हेडलाइट इसके ऊपर माउंटेड है। न्यू बैटरी का फिटमेंट है, वायरिंग, बैटरी, टायर्स, ब्रेक, एवरीथिंग इज़ न्यू। Just the engine and the drivetrain is all like the chassis, engine and the gearbox is all pressed, everything is new। आप चेकआउट कर सकते हैं कंडीशन। ओके गाइज, अगर आपको भी कोई ऐसी जीप रिस्टोर या मॉडिफाई करवानी है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे मेरा नंबर है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।